हेलो दोस्तों, बदलते हुए मौसम में आजकल देखने में आ रहा है कि खांसी बहुत ज़्यादा लोगों को होती है। इस बीमारी से बचने के लिए हम आपको कुछ उपाय बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, आप यदि वीडियो पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो आपको अच्छा लगे तो दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। तो दोस्तों, खांसी क्यों होती है, इसके क्या लक्षण हैं और इसके क्या उपाय हैं, ये हम आपको बता रहे हैं। इसलिए आप खांसी के बारे में जो भी कुछ जानकारी हम देना चाहते हैं आप उसे ध्यान से सुनें। तो दोस्तों, पहली खांसी आपने देखा होगा कि बलगम वाली खांसी होती है। दूसरा खांसी जिसमें बलगम नहीं आता है, और तीसरी खांसी जो कुकर खांसी जिसको बोलते हैं या काली खांसी भी जिसको कहते हैं। तो दोस्तों, इसके लक्षण यही हैं कि जब बलगम वाली खांसी होती है तो उसमें सीने में साई साई खर खर की आवाज़ होती है और बहुत ज़्यादा बलगम आता है। दोस्तों, दूसरी खांसी जो होती है उसमें क्या होता है कि खरखर तो उसमें होती है लेकिन बलगम सही से निकलता नहीं है। जो हमारा कफ होता है वो हमारे फेफड़ों में जमा होता है। तीसरी खांसी जिसको कुकर खांसी कहते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा खांसी होती है, बलगम उसमें आता नहीं है, चेहरा लाल हो जाता है, सांस फूल जाता है। इस तरह की खांसी को कुकर खांसी कहते हैं। दोस्तों, ये इसके लक्षण हैं। अब हम आपको इनके बारे में आपको जो उपाय बताते हैं। सबसे पहले आप क्या उपाय करें, यदि आपको बलगम वाली खांसी है तो उसके लिए आप पहला उपाय 1 चम्मच आप शहद लें और 1 चम्मच उसमें अदरक का रस निकाल करके मिला करके उसे चाटें। दोस्तों, यदि आप दिन में लगभग हर 2 या ढाई घंटे या 3 घंटे के बाद इसको चाटते हैं तो आपकी कफ वाली खांसी बहुत जल्दी ठीक होती है। दोस्तों, दूसरा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, वो भी आपके घर में ही उपलब्ध होगा। थोड़ी सी आप हल्दी लें, उस हल्दी को आप तवे पर भूनें, यानी कि आप लगभग 5 ग्राम या 10 ग्राम हल्दी ले सकते हैं। उसको भूनने के बाद उसमें आप लगभग 10 या 15 ग्राम गुड़ मिला करके उसकी छोटी छोटी गोलियां बनाएं। दोस्तों, आप उन गोलियों को बराबर हर 1-2 घंटे के बाद चूसते रहें तो आपकी जो कफ वाली खांसी जो जिसमें आपका कफ सूखा हुआ है वो आपके फेफड़ों से हटेगा और आपकी खांसी में बहुत ज़्यादा राहत होगी। दोस्तों, अब आपको हम तीसरा उपाय बताते हैं। सौंठ, जो आप जानते हैं कि अदरक को सुखा करके बनाई जाती है। यदि आप 1 चम्मच सौंठ और उसमें आप 2 चम्मच शहद मिला करके यदि उसका आप सेवन करते हैं तो आपकी खांसी में बहुत ज़्यादा राहत होती है। दोस्तों, यदि आप और भी उपाय करना चाहें तो उसके बारे में हम आपको बताते हैं कि आप तुलसी के 5-7 पत्ते लेकर के, काली मिर्च 4-5 लेकर के और थोड़ा सा पानी, लगभग 1 पाव पानी, उसमें पत्ते और काली मिर्च और 2 लौंग डाल करके, थोड़ा सा उसमें गुड़ डाल करके, यदि आप उसको उबाल करके लगभग जब वो आधा रह जाए आप उसको छान करके इसका सेवन करें तो आपकी हर प्रकार की खांसी दूर हो जाएगी। दोस्तों, बदलते हुए मौसम में आप इस तरह से अपनी खांसी का इलाज कर सकते हैं और आप खांसी से बच सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ परहेज भी करने बहुत ज़रूरी हैं। वो है कि आप अचानक किसी भी तरह से यदि आपने कोई गर्म चीज़ का सेवन किया है तो उस पर आप ठंडा चीज़ का सेवन ना करें, खट्टे पदार्थों का ना सेवन करें। दोस्तों, ज़्यादा ठंडा खाना भी खांसी को बढ़ावा देता है। तली हुई चीज़ें आप ना खाएं, ज़्यादा तली हुई चीज़ें भी खांसी को बढ़ावा देती हैं। इसलिए दोस्तों, आप इन चीज़ों का अवश्य परहेज करें, यानी कि अचानक ठंडा ना कोई खाएं, ना फिर कोई खट्टी चीज़ खाएं, चावल वगैरह इस तरह के चीज़ों से आप परहेज करें तो आपकी खांसी को काफ़ी राहत होगी, आप बिल्कुल स्वस्थ होंगे। दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो, आप हमें कमेंट में अवश्य बताएं। यदि आपको कोई सुझाव या शिकायत देना है तो स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है,
आप हमें अपना सुझाव शिकायत भेज सकते हैं। हम आपके शिकायत और सुझाव का स्वागत करेंगे। नमस्कार।